اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله صدق الله مولانا العظيم. بزرگان محترم، اللہ رب ذوالجلال نے یہ مبارک مہینے ہمارے لیے عطا فرمائے ہیں. ان مہینوں میں جن کو اللہ توفیق عطا فرمائے ہیں اور جن کے لیے اللہ رب ذوالجلال نے وہاں کی حاضری مقدر فرمائی ہے، وہ احباب حج کے لیے، عمرے کے لیے اور میرے محبوب نبی کی زیارت سے مشرف ہونے کے لیے پہنچ رہے ہیں، پہنچنے والے ہیں. اللہ رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، آپ حج بھی پورا کرو، عمرہ بھی پورا کرو اللہ کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. ریاکاری مقصود نہ ہو، نام و نمود نہ ہو، شہرت مقصود نہ ہو، یا یہ ہے کہ نکاح کے دفتر میں حاجی کا ٹائٹل لکھ دیا جائے یا لوگ مجھے حاجی پکارنے لگ جائیں. مقصد یہ نہ ہو، اللہ کے گھر کی زیارت اور حج کے اس فریضے کو انجام دینے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہونا چاہیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اگر دوسرا مقصد ہو ریاکاری کا یا نام و نمود کا، اس سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. اللہ رب ذوالجلال نے پہلے ہی صاف واضح الفاظ میں فرما دیا کہ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اللہ کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ کے گھر کا طواف کریں، حج بیت اللہ کے لیے تشریف لے آئیں. من استطاع الیہ سبیلا، وہ لوگ جو راستے پر چلنے کی قدرت رکھتے ہوں وہ احباب اللہ کے گھر کو تشریف لے آئیں. اب ہم میں سے وہ احباب جن کو اللہ نے توفیق دی وہ پہنچیں گے اور عمرہ ادا کریں گے. چونکہ یہاں سے جانے والے پہلے نبی کی زیارت کرنے کے لیے پہنچ رہے تھے، تو میں نے سب سے پہلے اس عنوان کو ذکر کر دیا. اب عمرے کے لیے مدینے سے تشریف لانا ہوگا، تو جب مدینے سے نکلتے ہیں تو ذوالحلیفہ ایک مقام ہے، اسی مقام پر میرے محبوب نبی نے بھی احرام باندھا تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ذوالحلیفہ پہنچے، وہاں آپ نے اپنی سواریوں کو باندھ دیا، پورے قافلے کو ٹھہرنے کا اعلان فرمایا اور وہاں آپ نے احرام کی نیت باندھ دی اور احرام کی نماز ادا فرمائی. جی ہاں، دو رکعت نماز ادا کی جاتی ہے عمرے کی نیت سے اور احرام کے لیے کہ اب میں احرام باندھا ہوں، اللہ اس کے لیے میں دو رکعت نماز ادا کر رہا ہوں. اب یہ پڑھ لیا، اب اس کے بعد سر پر سے یہ جو سر پہ کپڑا ہے اسے نکال کے اب دعا پڑھتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے دعوت آئی ہے کہ آؤ میرے گھر کی زیارت کے لیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو اعلان کیا تھا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ زَامِنِ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ
उस वक्त कोई मौजूद नहीं था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब जुलजलाल से पूछा था, ऐ मेरे रब यहाँ तो कोई नहीं है, मैं किसे दावत दूँ। अल्लाह रब जुलजलाल ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया था, इब्राहीम आवाज़ लगाना आपके ज़िम्मे है और आपकी आवाज़ को मेरे बंदों तक पहुँचाना ये मेरे ज़िम्मे है। अब यहाँ हाजी ये पुकार के इस बात की तस्दीक करता है कि मेरे रब की दावत आई है, मेरे रब की तरफ से बुलावा आया है, इसलिए पहला ही लफ्ज ये कहता है लब्बैक, ऐ अल्लाह तेरी दावत आई मैं हाजिर हुआ। लब्बैक फिर पुकार के कहता है अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ मेरे रब मैं हाजिर हुआ, तेरी दावत आई है, तेरी दावत मुझे कबूल है, मैं हाजिर हो रहा हूं। लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, और ये इस बात की गवाही दे रहा है कि मैं वहदानियत का कायल हूं, मैं शिर्क का कायल नहीं हूं, मैं तेरे साथ किसी को साजी ठहराने वाला नहीं हूं। तो तने तन्हा है, तेरा कोई शरीक नहीं, तो लम यजल वला यजाल है, हय्युन कय्यूम है। ये पूरा तसव्वुर करते हुए हाजी पुकार के कहता है लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं है, तो तने तन्हा है, तो जबरदस्त कुव्वत रखने वाला है, सारी ताकत तेरे लिए, सारी बादशाहत तेरे लिए, ऐ मेरे रब तूने मुझे दावत दी, मैं हाजिर हो गया। बहुत आजिजी इनकिसारी के साथ ये अल्फाज अपनी जबान से पुकार के हाजी कहता है। फिर अल्लाह की तारीफ बयान करने लगता है कि मेरी कोई हैसियत नहीं थी कि इस मुकद्दस सरजमीन में मैं हाजिर हो जाऊं, मैं यहाँ आऊँ, यहाँ मकामात मुकद्दसा की जियारत करूँ, ये मेरी हैसियत नहीं थी। हाँ मेरे रब आपने बहुत सारे लोगों को माल दिया था, बादशाहत अता किया था, माल मिलने के बावजूद, बादशाहत मिलने के बावजूद न तेरे घर की जियारत की, न तेरे नबी के रोजे पे वो हाजिरी दे पाए। ऐ मेरे रब ये सहादत मुझे आपने अता फरमाया है। इन्नल हम्दा व निअमता लक वल मुल्क, ऐ अल्लाह सारी तारीफें तेरे लिए, सारी नेमतें तेरे लिए, लक वल मुल्क, अल्लाह ये बादशाहत भी तेरे लिए है, मैं तो ठहरा फकीर, मैं तो ठहरा मोहताज। ऐ मेरे रब मेरी कोई हैसियत नहीं है, मेरी कोई पहचान नहीं है, मैं तो यहाँ अल्लाह मोहताज बन के तेरी बारगाह में हाजिर हुआ। ये हाजी अपने जज्बे को अल्लाह रब्बे जुलजलाल की बारगाह में पूरे खुलूस के साथ, लिल्लाहियत के साथ, अपने तसव्वुर के साथ ये जज्बा रखता है, इन्नल हम्दा वन्निअमता लक वल मुल्क। फिर दोबारा इकरार करता है ला शरीक लक, ऐ मेरे रब तेरा कोई शरीक नहीं है। फिर दोबारा मैं इसका इकरार करता हूँ, मैं वहदानियत का कायल हूँ, मैं तौहीद का अलम बरदार हूँ, ऐ मेरे रब मैं तेरे साथ किसी को शरीक नहीं समझता, ये मेरा ईमान है, ये मेरा यकीन है। हाजी पूरे जज्बे के साथ ये तराना पुकार के कहता है कि तेरी दावत आई मैं हाजिर हो गया, अब मैं तेरे साथ किसी के शरीक होने का भी इकरार नहीं करता, इन सारी चीज़ों को बरी अपने आप को करता हूँ, हाजिर हो गया। अब यहाँ से जैसे ही तराना पढ़ लिया, जैसे ही लब्बैक का ये तराना अपनी जबान से गुनगुनाना शुरू कर दिया, अब ये तराना चलता रहेगा, चलता रहेगा, ये पूरा सफ़र जारी, जब तक कि हम मक्का न पहुँच जाएँ और हमारा तवाफ शुरू ना हो जावे, उस वक्त तक हाजी ये उम्रा करने वाला इस तराने को पढ़ता रहेगा, ये इकरार करता रहेगा। अब कोई और जिक्र नहीं, अब कोई और कुरान की तिलावत नहीं, अपनी जबान पे यही तराना कि ये अपने आप में नहीं है,
कि मेरे रब की दावत आई है उसके घर की जियारत करने के लिए, वहाँ दीदार करने के लिए, वहाँ मुकामात मुकद्दसा में दुआ मांगने के लिए मेरे रब का बुलावा आया है। अब मैं यही तराना अपनी जबान पे रख कर आगे बढ़ रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ, अल्लाह के घर के करीब हो रहा हूँ। इस तसव्वुर से वो आगे बढ़ता रहेगा, आगे बढ़ता रहेगा। मक्के में हाजी गया, अब अपना सामान जहाँ उसके लिए कमरा दिया गया वो रख देता है, और वहाँ उसने वजू कर लिया। वजू से फारिग होके जो एहराम बांध के था दो चादरें, कि अब ये बताना चाह रहा था कि मैं बेहतरीन से बेहतरीन सूट पहन सकता था, मैं बेहतरीन से बेहतरीन साया पहन के आ सकता था, मैं बेहतरीन से बेहतरीन कीमती लिबास पहन के आ सकता था, लेकिन ऐ मेरे रब, मेरे नबी ने यही हुक्म दिया है कि दो चादरें डाल के आए, एक चादर तहबन की शक्ल में और एक चादर अपने जिस्म को ढांकने के लिए सर खुला हुआ है। अब तक टोपी पहनता था, अब तक पगड़ी बांधता था, ये मेरी आदत थी, लेकिन मेरे रब ने हुक्म दे दिया कि एहराम की हालत में हो तो सर ढांकने की मर्द के लिए इजाज़त नहीं है, औरत को सर ढांक के रहना है। हाँ, अलबत्ता उसे चेहरा खुला रखने का हुक्म मिला, लेकिन उसे हैट पहन के जरा कपड़ा चेहरे को न लगे, ये मकसद है। इस मकसद को मलहूज खातिर रखना चाहिए, ये नहीं है कि अपने चेहरे को दिखाते फिरे, अपनी खूबसूरती को दिखाते फिरे, ये मकसद नहीं है। ये जो कपड़ा है वो चेहरे को नहीं लगना है, औरतों के लिए एहराम की हालत में ये उनके लिए एहराम है। अब सामान रख दिया, ये जो दो चादरें पहन के ये बताना चाहा कि मेरे रब कीमती से कीमती लिबास पहन सकता था, लेकिन नहीं, मेरे नबी ने इन चादरों को लपेट के पहन के दिखाया था, आज नहीं, वही कफन की चादर अपने बदन पे ढांग के तेरी बारगाह में हाजिर हुआ। इस जज्बे से हाजी हाजिर होता है। अब यहाँ पूरा सामान रख लिया, वजू से फारिग हुआ, लब्बैक का तराना पढ़ते हुए मस्जिद हरम में दाखिल हो रहा है। ये जज्बा लेके कि मेरे रब का यहाँ पे घर है, मेरे रब की रहमतें यहाँ बरसती हैं, बरकतें उतरती हैं, यहाँ मीज़ाबे रहमत के नीचे यहाँ दुआ कबूल होती है, यहाँ मुल्तजम है जिसे नबी ने अपने सीने को चुमटा कर दुआ मांगा था, और यहाँ दुआ की कबूलियत की जगह और कबूलियत की घड़ी बताई गई है, और मुझे वहाँ पहुँचना है कि जी हाँ, हतीम है और हतीम काबतुल्लाह के अंदर का हिस्सा है, यहाँ बैठ के दुआ करते हैं तो ये दुआ की कबूलियत की जगह है, यहाँ सफ़ा है, सफ़ा की पहाड़ी पे काबतुल्लाह की तरफ देख के हाजी दुआ करता है, दुआ की कबूलियत की जगह है। सही कर रहा है कि हाजिरा वहाँ दौड़ लगाई थी, अल्लाह रब्बे जुलजलाल को पसंद आया, इसलिए क़ियामत तक की हाजियों के लिए ये हुक्म दे दिया कि तुम भी दौड़ लगाओ, यहाँ चलो, लेकिन जहाँ हाजिरा दौड़ी थी तुम भी, मर्द हो तो दौड़ लगाना, औरतों के लिए दौड़ने का हुक्म नहीं है। जी हाँ, अब ये हाजी निकलता है पूरे जज्बे के साथ कि मैं जाऊं अल्लाह के घर में। अब ये तसव्वुर लेके कि मेरे रब का घर मुझे देखना नसीब हुआ है, कि अभी मैं अपने मुल्क में रहते हुए ये तसव्वुर कर रहा था कि मेरे रब का दीदार हो जाए, मेरे रब के घर का दीदार हो जाए, मेरे रब की नूरानियत मुझे हासिल हो जाए, मेरे रब की रहमतें बरकतें मुझे हासिल हो जाए। अब मैं उसके मुकद्दस घर में दाखिल हो रहा हूँ। हमारे एहतराम में, हमारे अदब में, हमारे जज्बे में ज़र्रा बराबर भी फ़र्क नहीं आना चाहिए। अब हाजी दाखिल हुआ, अल्लाहुम्म अफ्तह ली अबवाब रहमतिक पढ़ते हुए, रब्बी अदखिलनी मुदखल सिदखियों व अखरिजनी मुखरज सिदखियों व जअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा, अपनी ज़बान से पढ़ते हुए, याद नहीं कोई बात नहीं, जो भी दुआ है ये तलबिया पढ़ते हुए गया, लेकिन नज़रें नीचे, इसलिए कि नबी ने फरमाया था, अल्लाह के रसूल अलैहि सलातो वस्सलाम ने समझाया था
کہ کعبۃ اللہ پہ جب پہلی نظر پڑتی ہے تو وہ بھی دعا کی قبولیت کی گھڑی ہے، اس لیے دعا مانگنا چاہیے۔ حاجی اپنی نظروں کو نیچے رکھ کے آگے بڑھتا ہے، آگے بڑھتا ہے اللہ کے گھر کا دیدار کرنے کے لیے۔ جیسے ہی اس کی نظریں کعبۃ اللہ کی طرف اٹھتی ہیں، وہ نظریں وہیں گڑ جاتی ہیں، ٹھہر جاتی ہیں، اب ادھر نہیں ادھر نہیں، اللہ کے گھر کو دیکھ رہا ہے اور یہ دعا کرتا ہے کہ یہ میرے بس میں نہیں تھا، اے میرے رب اگر میرے لیے آپ یہ مقدر نہ فرماتے تو میں آ ہی نہیں سکتا تھا، میں قدم اٹھا کے رکھ نہیں سکتا تھا، آپ نے مجھے توفیق عطا فرمائی اس لیے یہاں حاضر ہوا، تیرے گھر کا دیدار مجھے نصیب ہوا ہے۔ ہاں وہ گھر جسے دیکھنے پہ بھی آپ اجر عطا کرتے ہیں، ثواب عطا کرتے ہیں، اس گھر کے دیدار کو آپ نے میرے لیے نصیب فرمایا ہے، اب یہاں اپنے لیے بھی، اپنی اولاد کے لیے بھی اور پوری انسانیت کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے دعائیں کرنے کا موقع ہے۔ جو بھی جا رہے ہیں میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا، آپ ہمارے سب کے طرف سے نمائندے بن کے جا رہے ہیں، اللہ کرے کہ اللہ ہمارے لیے بھی مقدر فرمائے، جی ہاں اللہ مقدر فرمائے، یہ ہمارا بھی خیال ہے، یہ ہماری بھی دعائیں ہیں، تمنائیں ہیں، اللہ کرے کہ ہر ایک کو نصیب ہو جاوے۔ جو بھی جا رہے ہیں جم کے دعا کریں، کھیل تماشا نہیں ہے، پکنک نہیں ہے کہ آپ پکنک پہ جا رہے ہیں کھیل تماشے کے لیے، سیر و تفریح کے لیے کہ چلیں ذرا دیکھیں، بچے ہیں، بیوی ہے، گھر والے ہیں، ان کے لیے سیر و تفریح کے لیے مکہ کو نکل جائے، ارے وہاں ذرا پھر پھر کے دیکھ کے آئے، یہ تصور نہیں، اللہ کے گھر کا دیدار نصیب ہو رہا ہے، اس مقصد سے جائے۔ اللہ کے گھر کے دیدار کرنے کے بعد دعائیں، وہاں دعا سے فارغ ہونے کے بعد، جم کے دعا کرنے کے بعد آگے بڑھ رہے ہیں۔ اب تک یہاں لبیک اللہم لبیک کا ترانہ اپنی زبان پہ تھا، طواف کرنے کے لیے پہلی چکر کے لیے وہاں تیار ہو رہے ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اب ترانہ بند، اب طواف کے دوران میں تم ترانہ پڑھ نہیں سکو گے، اب تمہارے لیے یہ ترانہ نہیں ہے، اب تم دعا کرتے رہو، ذکر کرتے رہو۔ حضرت فقہ نے اس لیے لکھا ہے کہ قرآن کی تلاوت ہاں وہ کیا جا سکتا تھا، لیکن اللہ نے فرمایا نہیں، یہ دعا کی جگہ ہے، دعا کرنا، آپ طواف کر رہے ہیں، اگر قرآن کی کوئی تلاوت کر لیتا ہے یہ غلط بات نہیں ہے، لیکن طواف کی جو جگہ ہے یہ دعا کی جگہ ہے، آپ طواف کر رہے ہیں، دعا کرتے جا رہے ہیں، نظریں نیچے ہیں اور اللہ کے گھر کو بھی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، جب طواف کر رہے ہیں نظریں نیچے رکھ کے آپ طواف کر رہے ہیں۔ پہلے تین چکروں میں رمل ہے، استبا ہے، استبا جو ہے یہ دہنے مونڈے کو کھلا رکھنا، سات چکروں میں بھی استبا کیا جا سکتا ہے کہ سات چکر کے بعد آپ نے اپنے مونڈوں کو یعنی دائیں مونڈے کو آپ نے چھپا لیا، اس کی بھی گنجائش بتائی گئی ہے۔ رمل اکڑ کے چلنا میں نے پچھلی جمعہ بھی آپ سے ذکر کیا تھا، اب استبا ہوا، سات چکر مکمل ہوئے، اسی لیے حضرات فقہ نے لکھا ہے کہ حجر اسود پر عطر لگا ہوا ہوتا ہے، احرام کی حالت میں ہو اور عطر لگ جائے اور یہ خوشبو لگانا منع ہے، کہیں آپ کے لیے کفارہ واجب نہ ہو جائے، اس لیے ذرا دور سے ہی اشارہ کر دیں حجر اسود کی طرف۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے تینوں طریقے بتا دیے، چوم کے بھی بتایا، آپ نے چھڑی کے ذریعے بوسا لے کے بھی بتایا، اور آپ نے اشارے کے ذریعے بوسا کر کے آپ نے یہ بھی بتا دیا امت کے سامنے، سات چکر آپ کے پورے ہو گئے۔ اب مقام ابراہیم، اس کے پاس میں یا کہیں بھی مسجد حرام میں جگہ مل جائے، وہاں دو رکعت واجب الطواف کی نیت سے حاجی پڑھتا ہے، یہ دو رکعت واجب نماز، اگر گھر میں بھی جا کے پڑھ لیتے ہیں تو اس کی بھی گنجائش، یعنی کمرہ جو ہوتا ہے وہاں، بہتر یہی ہے کہ مسجد حرام میں ہی یہ واجب الطواف کی نماز ادا کر لیں تاکہ آپ کا عمرہ صحیح طریقے سے ادا ہو۔ یہ نہیں کہ مقام ابراہیم کے پاس پڑھنا ہے، حاجی دھکا مار رہے ہیں ان کے دھکے کھاتے ہوئے ہم نماز ادا کریں، نہیں، جی ہاں، اس کے بعد ہم زمزم پیتے ہیں،
अल्लाह का शुक्र अदा करते ही कि मेरे रब तेरे घर का तवाफ मुझे नसीब हुआ, और वजू की हालत में तवाफ करना है, बगैर वजू के तवाफ नहीं हो सकता। वजू की हालत में तवाफ और फिर नमाज, अब उसके बाद अगर किसी का वजू टूट जाता है तो जहां छोड़ा है वहीं से जाए वजू करे, फिर आए और फिर वहीं से चक्कर शुरू कर देता है। ऐ मेरे अल्लाह, ना जमजम से फारिग होने के बाद पिया खूब सैराब होके इस नीयत से कि ये वो पानी है कि मेरे नबी का जब सीना चाक किया गया था, सारी चीजें जन्नत से लेके आए थे हजरत जिब्राइल अमीन, लेकिन नबी के इस सीने को धोने के लिए इसी जमजम को इस्तेमाल फरमाया था। इतना मुबारक पानी, और ये पानी इसलिए इतना मुबारक कि इसमें मेरे नबी का लुआब मिला हुआ है, कि आपने अपना लुआब भी डाल दिया कि एक तो ये पहले ही से बरकत वाला और उसमें मेरे नबी का लुआब मुबारक मिल जाए तो और उसके लिए क्या कहना। या अल्लाह, आपने पिया इस नीयत से क्या है, मेरे रब मेरे पेट में, मेरे सीने में, मेरे बदन में जितनी बीमारियां हैं ये सब दूर हो जाए, ऐसी शिफा दे दे। नीयत करके जब हम पीते हैं मेरे रब के तरफ से भी फैसले वैसे ही आते हैं, कोई तसव्वुर नहीं, बस जैसे पानी पिया ऐसे ही घुट घुट पी लिया। अरे नीयत तो करना है कि मेरे रब ये वो पानी है जो बड़ा ही बरकतों वाला पानी, कि आपने अपने नबी के सीने मुबारक को पाक करने के लिए धोने के लिए जमजम का इस्तेमाल करवाया, ये इतना बरकतों वाला पानी आपने ये हमारे लिए अता फरमाया है। अब यहां से सफा पे जाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शयइन कदीर। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा अंजज वअदा व नसर अब्दा व हजम अल अहزاب वअदा। ये दुआ पढ़ते हैं कि है मेरे रब तेरा कोई शरीक नहीं है, हर वक्त वहदानियत का इकरार कि है मेरे रब तेरा कोई शरीक नहीं, तेरा कोई साजी नहीं। अब सफा पे खड़े होके अभी भी वो पहाड़ बाकी रखा गया है थोड़ा, कि मेरे नबी का किस हिस्से में कदम पड़ा मालूम नहीं है, मेरा भी कदम उसी पहाड़ी के कुछ हिस्से पे पड़ जाए और मैं भी वो बरकत हासिल कर लूं। या ये है कि जो भी हो बरकतें अल्लाह अता करने वाला है। यहां भी दुआ की कबूलियत की जगह। अब यहां से उसके बाद मरवा की तरफ निकलते हैं तो एक चक्कर पूरी मैलैनुल अखज़रैन, जहां हम हाजिरा दौड़ी थी, हजरत हाजिरा दौड़ लगाई थी, बच्चा नजर नहीं आता था इस वजह से, औरतों के लिए दौड़ना नहीं है सिर्फ मर्दों के लिए, थोड़ा सा दौड़ लगा लिया। अब गए मरवा पे इसी तरह आप दुआ में, फिर उसके बाद सफा पे आ गए तो सात चक्कर पूरे हो गई। अब उसके बाद दो रकात आपने नमाज अदा कर लिया तो माशाल्लाह ये पूरा उम्रा आपका मुकम्मल हो गया। अब उम्रे से फारिग हो गए तो बाल जाके या तो मुकम्मल तौर पे काट दें, या ये है कि अगर हम ये कैंची जिसे कटिंग कहते हैं वो भी करते हैं तो उम्रे से फारिग एहराम से फारिग हो जाएंगे। लेकिन अल्लाह के रसूल अलैहि सलातो वस्सलाम ने हलख, जो बिल्कुल वस्तरा जिसे कहते हैं हमारी जबान में, तो ये करने वालों के लिए तीन मर्तबा दुआएं दी थी। इसलिए जब हाजी जाता है बालों की कोई परवाह नहीं होती, अब वो वहाँ पे बिल्कुल साफ कर देता है और अल्लाह रब जुल जलाल का शुक्र बजा लाता है कि ऐ मेरे रब आपने यहाँ उम्रे की सआदत अता फरमाई और ये जितने अरकान थे मैंने अदा किया और उम्रे से फारिग हुआ। जब तक मक्के में रहे पूरी नमाजें मस्जिद हराम में, ये खरीद व फरोख बाजारों के चक्कर नहीं, अल्लाह के घर की जियारत को अल्लाह ने आपके लिए नसीब फरमाया है। वो अहबाब जो जाते हैं तो अल्लाह के घर का दीदार करना और सिर्फ देखते रहना, इस पे भी अल्लाह अजर अता करने वाले हैं। इसलिए यहां वहां घूमने के बजाय अल्लाह के घर में बैठे, अल्लाह के घर को हसरत की निगाह से देखते रहे। ऐ मेरे रब, ये तेरा घर है, ये तेरा घर है। कि पहले मक्के वालों ने
जब काबतुल्लाह की तामीर की तो उनके पास पूरा पैसा नहीं था, तो इसलिए उस हिस्से में तामीर किया। अल्लाह के रसूल अलैहि सलातो वस्सलाम का जब दौर आया, आपको फतह मक्का नसीब हुआ, आपने उसी हालत को बाकी रखा ताकि फितना ना हो, इसलिए हिकमत के लिए आप उसी को बाकी रखा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर का जब जमाना आया, आप मक्के के गवर्नर बने, तो आपने हतीम को मिला के काबतुल्लाह को तामीर किया था। लेकिन हज्जाज बिन यूसुफ का जब दौर आया तो उसने फिर उसको शहीद करके पहले नबी के दौर में जैसी शक्ल थी उसी तरह बना दिया गया कि ये काबतुल्ला बस इतना, और हतीम के लिए दीवार मुकर्रर कर दिया। इसीलिए फुखा ने फरमाया, उसके बाद उलमा ने फतवा दिया कि ये काबतुल्ला को शहीद करना, फिर तामीर करना, शहीद करना, तामीर करना, ये मुनासिब नहीं है, अब इसी शक्ल में रख दो। लेकिन तवाफ़ करने वाले हतीम को मिला के तवाफ़ करना है, ये अल्लाह ही का शुक्र है, इसलिए कि काबे के अंदर दुआ की कबूलियत की जगह है। ये काबे के अंदर जाना हर एक के लिए मुमकिन नहीं था, अल्लाह रब्बे जुल जलाल ने हर हाजी के लिए मुकद्दर कर दिया। जो भी जाना चाहे आराम के साथ हतीम में अंदर, जो काबे के अंदर की जगह है, वहां काबे के अंदर की जगह में पहुंच के दुआ करता है, अल्लाह दुआ को कबूल फरमाते। ये अल्लाह रब्बे जुल जलाल ने उम्मत के लिए आसान फरमाया। तो अगर कोई बीच में से घुस के तवाफ कर लेता है तो उसका चक्कर ही मुकम्मल नहीं होता जब तक कि हकीम को मिला के वो तवाफ नहीं करता। ये भी चूंकि काबतुल्लाह ही का हिस्सा है तो उस वजह से ये पूरे हिस्से को मिला के तवाफ करना होगा। जब तक रहें पूरी नमाजें मस्जिद हराम में हमारी अदा होती रहें और अल्लाह रब्बे जुलजलाल की बारगाह में भी दुआ करते रहें, बाद में इंशाअल्लाह अगर अल्लाह तौफीक दे तो आइंदा जुमा हज के सिलसिले में आपकी खिदमत में अर्ज करने की कोशिश करूँगा। हाजरीन बातमकीन, सबसे पहली खुशखबरी मुझे आपको ये देना है कि आपके इल्म में है कि दारुल कुरान जो बन्नी गुप्पा में जामे मस्जिद ट्रस्ट के जानिब से और आप तमाम की इआनतों से और हमारे अहबाब के मदद से ये जो तामीर हुआ है, पिछले साल 7 माह में 40 हुफाज इकराम का दाखिला हुआ था, 40 हुफाज इकराम का दाखिला हुआ था, उसमें से 24 तलबा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग के बोर्ड के ज़रिए 24 तलबा इम्तिहान में अपीयर हुए थे। अल्लाह का शुक्र है, हमारे असातिज़ा की मेहनतें और आपकी दुआएं, हमारी यही तरफ यही तड़प और हमारे जामे मस्जिद ट्रस्ट की यही फिक्रे कि हमारे ये हुफाज जहां ये कुरान को अपने सीने में बिठाए हैं, इसी तरह इस तालीम में भी आगे बढ़ें। जी हाँ, इसीलिए हमारे बाज अहबाब ने बजा तौर पे कहा था कि जिसके सीने में कुरान महफूज हो जाए उसका यानी मेमोरी पावर बढ़ जाता है और उसके याददाश्त का जो पावर है वो बढ़ जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे असातिज़ा की मेहनत और जामे मस्जिद ट्रस्ट की और इसी तरह जो शाहीन है, शाहीन का जो निज़ाम है, उस निज़ाम के इश्तराक के साथ ये जो पूरा निज़ाम कायम किया गया। जामे मस्जिद ट्रस्ट हमेशा यही फिक्र करता है कि हम जो बेस्ट से बेस्ट है, जो बेहतर से बेहतर है, अच्छे से अच्छा काम है, उसको अंजाम दें। तो हमने यहाँ मेहनत की, 24 तलबा इस साल सिर्फ 7 माह की कलील मुद्दत की मेहनत के बाद 10वीं जमात में अपीयर हुए थे। 2 दिन पहले इम्तिहान का रिजल्ट आया, मुझे ये सुनाते हुए बड़ी खुशी महसूस हो रही है, बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि अल्लाह रब्बे जुलजलाल ने हमारे इस इदारे के लिए 100% रिजल्ट अता फरमाया। 24 के 24 तलबा पास और उसमें से 22 तलबा हाई फर्स्ट क्लास पास हासिल किए हुए हैं। ऐसा नहीं कि मामूली नंबर ले लिए पास हो गए, हाई फर्स्ट क्लास पास होके उन्होंने कामयाबी हासिल की है। एक दिन फजर की नमाज से फारिग होके मैं जा रहा था घर की तरफ, तो यही एक मौलाना साहब तशरीफ लाए थे फजर की नमाज में। कहा कि हजरत ये वक्त ज़रा आराम का होता है इसलिए मैं आ गया, मैं फला मस्जिद में इमाम हूँ, कसीरुल अयाल हूँ, मेरी बड़ी औलादें हैं, मैं उनका पूरा
इंतज़ाम कर नहीं पा सकूँगा, अब क्या करूँ, बच्चे को तो हाफिज़ बनाया हूँ, पक्का हाफिज़ है, आप इसका इम्तिहान ले लें, लेकिन आपके इदारे में इसे दाखिला दें, ये पढ़ ले, ये काबिल बन जाए। अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे उन अहबाब को जो हमारे इन बच्चों की कफालत लेते हैं और इनके पैरों पर खड़े होने के लिए इनका सपोर्ट करते हैं। वो बाप आके बड़े दर्द के साथ आंखों से आंसू निकाल के मुझसे कहा था कि हमारे बच्चे का इंतज़ाम करें, 40 में 2-3 तलबा ही फीस दे सके, अक्सर तलबा बग़ैर फीस के ही, जामे मस्जिद ट्रस्ट ने ये फैसला ले लिया फीस दे ना दे, फीस का कोई हमारे पास नहीं है, असल मकसद है कि हमारी कौम के ये हुफाज बच्चे तालीम याफ्ता हो जाए, हमारी ये कौम इनके लिए खड़े होगी, जी हाँ इनकी मदद करेगी, अगर काबिल बच्चे हैं इनको आगे बढ़ाएं, इसलिए कि इनके सीने में कुरान है, जब आगे चलकर ये खिदमत करेंगे इनके अंदर झूठ नहीं होगा, धोखा नहीं होगा, दगाबाजी नहीं होगी, रुश्वत नहीं आएगी, इसी अखलाक के साथ इनको तालीम देना है, इसी मकसद के लिए यहाँ इस इदारे को कायम किया गया। अल्लाह का शुक्र है कि जामे मस्जिद ट्रस्ट का ये जो ख्वाब था आज ये पूरा हुआ, पहला साल, तो इसीलिए ट्रस्ट ने ये इरादा किया कि ये पहली ब्याच है और पहली ब्याच में 100% रिजल्ट आया है, उनमें से बाज बच्चे बाहर में हैं, जितने बच्चे यहाँ हैं उनको हमने यहाँ तलब किया है कि आज पूरी उम्मत के सामने हमारे मुसल्लिया ने जामिया मस्जिद के सामने आपकी शाल पोशी होगी, ताकि आप आके चलकर हमारी कौम के नुमाइंदे बने, अफसर बने, इस मकसद के लिए ट्रस्ट ने उनकी इज्जत अफजाई के लिए, उनकी हौसला अफजाई के लिए उनको मदु किया है कि नमाज के बाद आप थोड़ा सा वक्त लगाए, इन बच्चों को देखें कि ये वो बच्चे जो हाफिज हैं और माशाल्लाह ये सलसलसी इम्तिहान में अपनी मेहनत से और अपनी जद्दोजहद से और असातिजा का साथ से और उनके पढ़ाने की वजह से नुमाया कामयाबी हासिल किए। अगर हम थोड़ा सा इनको दुआएं दे देते हैं और इनका साथ दे देते हैं तो ये हमारे नुमाइंदे बनकर कौम की खिदमत करेंगे। हम इनसे अहद ले रहे हैं कि आप पढ़ के यहाँ से निकल के बस अपना अपना शेख अपना अपना देख, ये मकसद लेके निकलना नहीं है, कौम के नुमाइंदे बन के, कौम के खाइद बन के यहाँ से निकलना है। अल्लाह हमारी इन तमाम कोशिशों को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। दारुल कुरान की इस इमारत को आप भी कभी ज़रा जाके देखें, अल्लाह ने क्या खूबसूरत इमारत बनाई है। मैंने ट्रस्ट से यही गुजारिश किया था कि जब शुरू होने वाला था ये इदारा कि झाड़ के नीचे झोंपड़ियों में नीचे सो जाएं, ये सब छोड़ें, ज़रा बेहतर इंतज़ाम होना चाहिए, गरीब हैं जैसे भी जी लेंगे, जैसे भी हो पढ़ लेंगे, ये छोड़ें, अगर करें तो अच्छा इंतज़ाम करें ताकि इनकी सोच शुरू ही से बदल जाए। अल्लाह का शुक्र है ट्रस्ट ने हमारी गुजारिश को कबूल किया, बेहतरीन इदारा कायम किया है और वहाँ दाखिले ही में 1800 स्क्वायर फीट की 4 मंजिला इमारत भी अभी तामीरी काम चल रहा है। एक ट्रस्ट भी पूरा काम करके ताकि आमदनियात भी ज़रा बढ़ाए और इन बच्चों की कफालत खुद ट्रस्ट कर सके, इस कोशिश से ट्रस्ट भी माशाल्लाह कोशिश कर रहा है। और शाहीन डॉक्टर अब्दुल खदीर साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, वो भी बड़ा जज्बा रखते हैं और बराबर ताउन कर रहे हैं। तो यहाँ ये दो इदारे मिलके हमारी इस कौम के हुफाज को उनके पैरों पे खड़ा करने की कोशिशें कर रहे हैं। मेरी भी और आपकी भी जिम्मेदारी है कि हम इन बच्चों के हक में दुआ करें कि ये मुस्तकबिल के खाइद बने, मुस्तकबिल के हमारे रहबर बने। एक तरफ इनके सीने में कुरान हो तो दूसरी तरफ ऐसी जबान हो और ऐसा इनका खलम हो कि ये अपने खलम और जबान के जरिए से कौम और मिल्लत की और इंसानियत की खिदमत अंजाम दें। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि नमाज से फारिग होने के बाद थोड़ी देर के लिए इन बच्चों की इज्जत अफजाई के लिए, इनकी हौसला अफजाई के लिए तशरीफ रखें।
हम सब मिलकर इन बच्चों की शाल पोशी और इनके हक में दुआ करें ताकि ये आगे की जिंदगी, अभी फर्स्ट पीयूसी पढ़ना है, सेकेंड पीयूसी, नीट, सीटी, और भी बहुत सारे मराहल हैं। एक पहला मरहला थोड़ी सी कोशिश हुई, कामयाब हुए हैं। आइंदा अगर ज़रा आप इनको उठा के जैसे आप अपने बच्चों को अपने हाथों में उठा के उनको कुछ काबिल बनाने की कोशिश करते हैं, ये कौम के बच्चे हैं, इनको भी आप अपने हाथों में उठा के अपनी दुआओं के जरिए इनको खड़ा करने की कोशिश करें। हमारे यहाँ नर्सरी के भी दाखिले हैं, प्राइमरी के भी दाखिले हैं, हाई स्कूल के, कॉलेज के, डिग्री कॉलेज के, और इसी तरह NCPUL एक इदारा है जो बच्चे SSLC फेल हो गए हैं, बच्चियां हों, बच्चे हों, उनके लिए भी यहाँ मजलिस मिलिया इस्लामिया के तरफ से तालीम का इंतज़ाम किया गया है। हमारी सिर्फ फिक्र यही है कि तालीम ही एक वाहिद रास्ता है जिससे कौम अपने पैरों पे खड़े हो सकती है और अपना हक ले सकती है। इस मकसद के लिए हम सब मिलकर अगर काम करते हैं और हमारी कौम को तालीम याफ्ता बनाने में फिक्र करते हैं और कोशिशें करते हैं तो इंशाअल्लाह जितनी भी ताकतें हमें नेस्त व नाबूद करने की कोशिश कर लें, लेकिन अल्लाह इंशाअल्लाह हमको सर बुलंद करके ही रहेगा। अल्लाह करे कि अल्लाह आपकी और हमारी इन सारी कोशिशों को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाए। माशाल्लाह हर जुमा बंद मुठियाँ आप हमारी इन चादरों में डाल के जाते हैं, अल्लाह आपके देने को कबूल फरमाए। और इसके साथ साथ ये भी मैं आपसे कहना चाहूँगा कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम की शान में जो गुस्ताखी हुई थी उस पर माशाल्लाह यहाँ पूरी कानूनी कार्रवाई भी हुई है और हो भी रही है। हज़रत उलमाए कराम और हज़रत अमीर शरीयत और यहाँ की कर्नाटक की बड़ी तंजीमें सब ने मिलकर यह फैसला लिया कि यहाँ कोई एहतजाज नहीं होगा, यहाँ कोई रैलियाँ नहीं निकलेंगी, बल्कि क़ानून के दायरे में रहकर क़ानूनी जो कार्रवाई करना है वही होगा। मैंने इससे पहले भी आपको ये समझाने की कोशिश की थी कि हम ये समझते हैं कि नबी की शान में अगर गुस्ताखी हुई एक रैली निकालें, जलसा निकालें, फिर जाके सो जाएं। अब जो गुस्ताखी करता है वो माशाल्लाह वो धड़ल्ले से फिरता है, ना कोई डर ना खौफ। फिर उसके बाद और लोग, अरे काम हमको ऐसा करना है और ऐसी समझदारी के साथ हमको काम अंजाम देना है कि इसके बाद फिर कभी कोई हमारे नबी की शान में और हमारे उम्महातुल मोमिनीन की शान में गुस्ताखी ना करे। इसलिए मैं हमारे इस मुल्क के वज़ीर आज़म से ये कहना चाहूँगा और हमारी इस रियासत के वज़ीर आला से ये कहना चाहूँगा कि आप एक ऐसा कानून तरतीब दें, ये मेरा नहीं है बल्कि पूरे मिल्लत इस्लामिया का ये तकाजा है और ये ऐलान है कि हम सब मिलके आपके सामने ये तकाजा रखते हैं कि एक ऐसा कानून बनाएं कि सिर्फ इस्लाम के तय नहीं है, किसी भी मजहब के पेशवा के सिलसिले में कोई कोई गलत बयानी न करे, न कर सके, अगर करता है तो उस पर इतनी सख्त सजा होनी चाहिए, फिर कभी कोई दूसरा इस तरह की हरकत करने की हिम्मत न कर सके। हम तमाम उम्मते मुस्लिमा और यहाँ के सेकुलर हिंदुस्तानियों के तरफ से हमारे वजीर आला से और यहाँ के अरबाब इख्तदार से ये गुजारिश करना चाहेंगे और ये कहना चाहेंगे ये क्या आप कर रहे हैं कि कानून के इसमें यहाँ कोई कानून नहीं है, इसकी वजह से ये जो भी हो बयान करके बच जाते हैं और ये अब ये बच जाते हैं, इसलिए यहाँ एक मजबूत कानून बनाना चाहिए, इसका हम सब मिलकर आपके सामने, हाँ आपके सामने इस वक्त गुजारिश कर रहे हैं, आप बनाएं। अल्लाह रब्बे जुल जलाल हमारे इन तमाम तकाजों को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए और ये जो कोशिशें हमारे वकीलों की तरफ से भी हो रही हैं, हमारे कायदीन की तरफ से भी हो रही हैं, हमारे उलमा की और जमातों की तरफ से हो रही हैं,
अल्लाह रब्बे जुलजलाल ये जितनी कोशिशें हो रही हैं इसका इतना बेहतरीन नतीजा अता फरमाए कि इसके बाद किसी भी शख्स को नबी की शान में शान रिसालत में नामूस रिसालत में किसी तरह की कोई गुस्ताखी करने की हिम्मत ही ना हो सके। अल्लाह ऐसी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह आपके जज्बे को और आपके साथ को हमारे लिए और पूरे मिल्लत इस्लामिया के लिए कबूल फरमाए। जी हाँ, हमारा ये ईमान है और हमारा ये अकीदा है कि नबी के शान में गुस्ताखी हो और हम जिए ये कोई फ़ायदा नहीं है, ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा, यही हमारा ईमान है। लेकिन उसे हिकमत के साथ, जैसे मेरे नबी ने भी अगर जैसे ही फतह हुआ काबतुल्लाह को तामीर फरमा देते पूरी तरह, लेकिन आपने तामीर नहीं फरमाया, फितने ना हो उसके लिए हिकमत अपनाते हुए दूरअंदेशी से काम लेकर आपने तामीर नहीं फरमाया, छोड़ दिया। उसी तरह आपके जो बाद में आप रहे उस वक्त आपने तामीर नहीं फरमाया, तो इसलिए हमें भी हिकमत और दूरअंदेशी से काम लेना है। ये बुजदिली की अलामत नहीं है, नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात का हिस्सा है। अल्लाह रब्बे जुलजलाल हमें भी और उम्मत के हर फर्द को भी इसे समझने और इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमारे ईमानी जज्बे में अल्लाह और इजाफा फरमाए और अल्लाह से होने वाला यकीन हमारे दिलों में खूब मजबूत से मजबूत फरमाए। हर किस्म के शुरूर व फितन से इस उम्मत की हिफाजत फरमाए और हमारे इस मुल्क की हिफाजत फरमाए। हम रहें तो पूरी हान बान शान के साथ रहें। अल्लाह इसकी हम में से हर एक को तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।